दोस्तों हमारे पास एक क्लासिक स्विफ्ट है, ये इसके इंजन में एक आवाज़ है। आवाज़ पहले आपको सुनाता हूँ, उसके बाद बताऊंगा आवाज़ किस चीज़ की है। मेरे बताने से पहले जो कमेंट करके बता देगा ये किस चीज़ की आवाज़ है भाई, इसका मतलब ये है कि भाई वो वीडियो बहुत ध्यान से देखता है। ठीक है, सुनो आवाज़। ये आ रही आवाज़ कच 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 की। ठीक है दोस्तों, ये जो आवाज़ है ना, ये है क्रैंक की आवाज़। और क्रैंक की इस आवाज़ के लिए पूरा इंजन डिसमेंटल करना पड़ता है, उसके बाद जाके क्रैंक बाहर आती है। और जब इंजन खोलते हैं ना भाई, तो खाली क्रैंक नहीं करते, उसमें पिस्टन का काम, हेड का काम, हाइड्रोलिक का काम, क्लच का काम सारी करते हैं, ताकि आने वाले दोबारा 70-80 हज़ार किलोमीटर इंजन बिल्कुल परफेक्ट चले। वैसे चलने को अगर सही मेंटेन करते हो 1.5-2 लाख किलोमीटर चल जाता है आराम से इंजन। बट आजकल के किसी के पास इतना टाइम है नहीं, तो थोड़ी बहुत लापरवाही हो जाती है, इसलिए 70-80 हज़ार किलोमीटर तो डेफिनेटली चलता है इंजन। तो जल्दी से इंजन करते हैं डिसमेंटल और क्रैंक निकाल के दिखाता हूँ किस चीज़ की आवाज़ है। दोस्तों क्रैंक निकल चुकी है, शायद भाई चेक कराना साउंड इसकी। ये देखो, ये कनेक्टिंग रॉड इसमें लूज हो गई, जिसकी वजह से ही सारी आवाज़ आ रही थी। अब सिंपल से बहुत से लोग सोचते हैं क्रैंक डलेगी, नहीं दोस्तों, अगर क्रैंक नहीं डलवाते हैं ना तो बहुत कॉस्टली पड़ती है। और इसके अंदर क्रैंक में कुछ खराब नहीं होता। अगर ये गरारी खराब होती है शाफ्ट डल जाती है, और साथ में कनेक्टिंग रॉड खराब होती है कनेक्टिंग रॉड डल जाती है। मोस्टली इसकी पिन कटती है, ये वाली, ये पिन है, अंदर बैरिंग है और ये कनेक्टिंग रॉड है, यही चीज़ खराब होती है और ये चीज़ चेंज हो जाती है। इस वेट के अंदर कभी कुछ खराब नहीं होता है, तो इसलिए क्रैंक डाल के कोई फायदा नहीं है। ये रिपेयर इसके ओरिजिनल सामान मिलते हैं तो ये चेंज हो जाती है, तो वापसी नई की तरह काम करती है। हाँ, अगर ये कटी हुई है तो एक बार को शाफ्ट ना मिले तब क्रैंक डालने में फायदा होता है, या टूट गई या कुछ ज़्यादा मेजर सीन हुआ है जब डालने में फायदा है। अदरवाइज खाली क्रैंक है तो ये रिपेयर हो जाती है। तो इसके अंदर खाली इसी चीज की आवाज थी। दोस्तों ये जो जितनी भी आवाज कट पट के आती है वो लाइव सुनने के बाद पता चलता है। बहुत से लोग बोलते हैं भाई मेरी गाड़ी में टिक टिक की आवाज आ रही है, इसकी आवाज है, उसकी आवाज है। तो दोस्तों जब तक लाइव नहीं सुनेंगे तब तक नहीं पता चल पाता है, क्योंकि आपके सुनने में और किसी मैकेनिक के सुनने में बहुत ज्यादा फर्क है। तो अंदाजा मारने से अच्छा है कि आप किसी अच्छे मैकेनिक को चेक कराओ, ताकि वो आपको सही गाइड कर सके। ऐसी और इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए पेज को फॉलो जरूर करिए।